मैं पद्मा मिश्रा अपनी वासंती कविताओं के साथ उपस्थित हूँ और बसंत के इस उत्सव में माँ सरस्वती की अभ्यर्थना में और होली के आगमन के अवसर पर अपनी कुछ रचनाएं प्रस्तुत करूँगी। आप सबको मेरा सादर प्रणाम। मेरी मनपसंद रचना है वासंती मन। एक बार फिर लौटा है बसंत, मुस्कुराई कलियां भावनाओं की, रोम रोम पुलकित आलोकित स्नेह किरण, रोम रोम पुलकित आलोकित स्नेह किरण, स्वाति बूंद से छलके मुक्ताकर्ण, दुख के अंधेरों का होने लगा है अंत, एक बार फिर लौटा है बसंत। सृजन की हथेलियों पर मेहंदी के फूल खिले, सृजन की हथेलियों पर मेहंदी के फूल खिले, नूपुर के गीत बजे, थिरक रहा अंतर में हर सिंगार जैसा मन, एक बार फिर लौटा है बसंत। हरी हरी दूबों पर पाँव मचलना चाहे, हरी हरी दूबों पर पाँव मचलना चाहे, मन चाहे किसी की न सुनूं आज, झूमूं नाचूं गाऊं, साथ लिए गीतों के नवल वृंद, एक बार फिर लौटा है बसंत। क्योंकि बसंत प्रेम का उत्सव है, राग का उत्सव है। इस अवसर पर लिखी गई मेरी एक कविता जिसका शीर्षक है तुम बरसो जीवन आंगन में। तुम बरसो जीवन आंगन में, गंध भरी हो माटी चंदन। तुम बरसो जीवन आंगन में, गंध भरी हो माटी चंदन, कण कण में अमृत रस भर दो, बूंद बूंद में मौन समर्पण। तुम बरसो मधुप्रीत सावनी, तुम बरसो मधुप्रीत सावनी, अंतर मन हो रिमझिम सावन। तुम बरसो जीवन आंगन में, गंध भरी हो माटी चंदन। नन्ही दूबों की आँखों में, नन्ही दूबों की आँखों में हरियाली की जोत जला दो। नन्ही दूबों की आँखों में हरियाली की जोत जला दो। नव अंकुर बन जाग उठे जो, धरती की वह प्रीत मिला दो। तुम सरसों भींगे सावन में, तुम सरसों भींगे सावन में, सुख आंचल भर पावन पावन, गंध भरी हो माटी चंदन। तुम बरसो जीवन आंगन में। दुख की भारी रैन न हो अब, दुख की भारी रैन न हो अब, सोए सपनों में जागे मन। तुम सरसों भींगे सावन में। दुख की भारी रैन न हो अब, सोए सपनों में जागे मन। तन मन भींगे नेह सरिस में, मेघ हिंडोले में झूले मन। तुम हर्षो बनदीप गगन का, तुम हर्षो बनदीप गगन का, गंध भरी हो माटी चंदन, बूंद बूंद में मौन समर्पण। तुम सरसों भींगे सावन में, तुम बरसो जीवन आंगन में। और मेरी अब की होली पर एक कविता लिखी थी मैंने। होली राग का, रंग का उत्सव है, परंतु कुछ लोग इस समाज में ऐसे भी हैं जो होली नहीं मना पाते, दुख के कारण, विपरीत परिस्थितियों के कारण और गरीबी के कारण। गरीबी बहुत बड़ा अभिशाप होती है, लेकिन एक माँ है, उसके मन की इच्छा है कि उसके बच्चे भी होली मनाएं, उसके बच्चे भी उस होली के उत्सव में शरीक हों। पति घर में नहीं रहते, बाहर हैं। इसी भावना को साथ में लेकर के मैंने एक कविता लिखी कि माँ ने कितना त्याग किया है जीवन में। अब की होली में घर नहीं आएंगे बाबूजी,
अब की होली में घर नहीं आएंगे बाबूजी। अम्मा का मन उदास था। ब्याही बिटिया कैसे जाएगी ससुराल, खाली हाथ, न कोई बहना न विदाई। अब की होली फीकी न जाए, कुछ इंतजाम कर लेना, ऐसा बाबूजी ने कहा था। अब की होली फीकी न जाए, कुछ इंतजाम कर लेना, ऐसा बाबूजी ने कहा था। अम्मा की पलकें भींगी हैं, बच्चों की आंखों में पर्व का उत्साह है। आएंगे बाबूजी। बिटिया का उत्साह देख अम्मा ने छुपा लिए अपने आंसू। आएंगे बाबूजी। बिटिया का उत्साह देख अम्मा ने छुपा लिए अपने आंसू। मन की कसक जाग उठी, अब कैसी होली। अब कैसी होली जब आप ही वर्ष भर से संजोई अपनी साड़ी, गुलाबी आलता, चूड़ी, बिंदिया, सब कुछ बिटिया के लिए। क्या हुआ, कुछ दिन और कर लेगी मेहनत मजदूरी। क्या हुआ, कुछ दिन और कर लेगी मेहनत मजदूरी। पैसे तो आएंगे, उन्हीं से बनेंगे पुआ पूड़ी। अब तक जिंदगी उनके लिए जिया, अब इस उम्र में अपने सपने का। अब तक जिंदगी उनके लिए जिया, अब इस उम्र में अपने सपने कहाँ। सपने देखना छोड़ दिया है अम्मा ने। सपने देखना छोड़ दिया है अम्मा ने। बस बाबूजी के साथ कदम मिला जिए जाती है। अम्मा की खुशी, अम्मा के सपने, अम्मा की होली, सब बाबूजी ही तो हैं। अम्मा की खुशी, अम्मा के सपने, अम्मा की होली, सब बाबूजी ही तो हैं। वे साथ रहें बस, उनकी होली वही मन जाती है। उन्हें याद कर अम्मा के गालों पर बिखर गया गुलाल। आंखों की चमक में मजबूत हौसलों का दम था। बच्चों की होली, गुलाल, रंग, पकवानों का उत्साह, वह नहीं जाने देंगी फीकी होली। उनके सपनों में अपने सपनों का रंग घोल दिया अम्मा ने। बच्चों के सपनों में अपने सपनों का रंग घोल दिया अम्मा ने। अब की होली में नहीं आएंगे बाबूजी। अब की होली में नहीं आएंगे बाबूजी। धन्यवाद।